दोस्तों, क्या आपको पता है कि कैलाश पर्वत पर एक गुफा थी। इस गुफा में से चीखने और चिल्लाने की बहुत आवाजें आती थीं। इस गुफा में किसी को भी अंदर प्रवेश करने की अनुमति नहीं थी। यहाँ तक कि स्वयं महादेवी भी इस गुफा में प्रवेश नहीं कर सकती थी। और इस गुफा पर स्वयं नंदी पहरा देते थे और स्वयं महादेव ध्यान करते थे। और महादेव को इन आत्माओं की चीखने चिल्लाने की आवाजों से बहुत पीड़ा होती थी। जब माता सती को इस रहस्यमयी गुफा के बारे में पता चला तो उन्होंने महादेव से पूछा, स्वामी, आप तो त्रिकालदर्शी हैं, आप वर्तमान भूत भविष्य सब आपके हाथ में है, फिर आप इन आत्माओं को मुक्त क्यों नहीं कर देते। तब महादेव कहते हैं कि इन आत्माओं को पीड़ा में देख मुझे स्वयं बहुत पीड़ा होती है, परंतु मैं चाह कर भी इन्हें पीड़ा से मुक्त नहीं कर सकता हूँ। तब माता सती इस रहस्य को जानने के लिए महादेव से बहुत हट करती हैं। तब महादेव बताते हैं कि ये चीखने और चिल्लाने की आवाजें आपकी हैं। जब आपने अग्नि समाधि ली थी तब आपके शरीर को जो यातना व पीड़ा हुई थी, ये वही पीड़ा है। माता सती ने 108 बार अग्नि समाधि ली थी और तब महादेव ने उस गुफा में जाकर लाखों वर्ष तक माता का इंतजार किया था और माता सती ने फिर आदि शक्ति पार्वती के रूप में जन्म लिया था। तब जाकर उन्हें अमृत प्राप्त हुआ था। मुझे आशा है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट कर सकते हैं और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।